हमने सोचा नहीं था इतनी तेज ठंड में भी सुबह के 8:30 बजे ही ट्रैक्टर को लेकर खेत पर जाना पड़ेगा। बात है 6 जनवरी 2025 की। ट्रैक्टर को घर से बाहर निकालकर ट्राली की नली को भी जोड़ देते हैं। ट्रैक्टर लेकर अब खेत पर भी आ चुके हैं क्योंकि हमें एक ट्रॉली ईंटे के टुकड़े भरने थे। जगह कम होने की वजह से ट्रैक्टर लगाने में भी बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही थी। हल्की जमीन होने की वजह से ट्रैक्टर के बड़े टायर भी बार बार स्लिप मार रहे थे और मैंने भी इस ट्रैक्टर को ईंटों के ढेर के पास में लगा दिया था और अब हमने ट्राली में ईंटें डालना भी शुरू कर दिया। हमारा काम जल्दी से निपट जाए इस वजह से तगारी में ईंटे के टुकड़े भर भर कर ट्राली में डालने लग जाता हूँ क्योंकि इससे कम समय में ज्यादा काम हो जाएगा। फाइनली अब हमारी ट्राली भी भर चुकी थी और अब मैं इस ट्रैक्टर को लेकर खाली करने के लिए चल देता हूँ। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मेरी गाँव की लाइफ स्टाइल देखने के लिए चैनल पर जाकर लॉन्ग वीडियो भी जरूर देख लेना।